मीना आराम से। हेलो गाइस, टू वेलकम माय ब्लॉग। और आज मेरा ब्लॉग बनाने का यही मोटो है कि मैं अभी रक्षाबंधन के त्यौहार जो आने वाला है, शायद से वीडियो आपको रक्षाबंधन के एक दिन या 2 दिन बाद मिले, तो मतलब क्योंकि अपलोड में टाइम लगेगा। तो मैं रक्षाबंधन के लिए, मेरी बहन देहरादून रहती है, तो मैं रक्षाबंधन को उसको एक किस्म सरप्राइज देने वाला हूँ। वैसे उसको थोड़ा बहुत पता है कि शायद से मैं आ सकता हूँ। तो रक्षाबंधन के टाइम मुझे नीचे जाने से पहले गांव जाना है, क्योंकि शायद से मम्मी कुछ उसको सामान देना है। तो मैं अभी जम्मा में हूँ, तो मेरे को सामान देना है। देने के लिए पहले मुझे गांव जाना पड़ेगा, तो मैं आज जा रहा हूँ क्योंकि लाइटिंग ऑफ कर दी इन्होंने। पहले यहाँ लाइट थी। यहाँ पे ये है कमान। कई लोगों को पता नहीं है, आधे ज़्यादा तो मेरे दोस्त लोगों को पता नहीं है कि किस साइड कमांद है। तो इधर कमांद है, ये है पूरा कमांद। और ये है उत्तरकाशी की रोड, और एक सामने उत्तरकाशी की रोड। बहुत ही ज़्यादा बुरे हाल है रोड के, बहुत ख़राब रोड। और ये चले छमरी राइडर। गांव की रोड। और अभी हम आगे चलेंगे। गांव लगभग मार्केट से 8 या 9 किलोमीटर दूर है।
पार्ट इसका इस तरफ, ठीक उस तरफ काफी फैला हुआ गाँव है। चलते हैं चंबा की ओर। आगे का जैसे तेरे स्टार्ट। ये आ चुके हैं डोगरा पुल, डोगरा चांटी पुल। फाइनली आ चुके हैं हम चंबा की रोड पे। तो गाइस मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ मेन मार्केट। आप जाएंगे यहाँ पे रवि के रूम पे, तो मेरे यहाँ पे उसकी जो रूममेट है शिवानी, तो उससे मैं बात करूँगा क्योंकि उसे सरप्राइज़ दिया है। तो मिलते हैं फिर आगे। लिया उसका सामान लेके, सामान भी देना है उसको, तो मिलते हैं फिर आगे। देखते हैं रवीना का रिएक्शन क्या रहेगा। चलते हैं आगे हम उसके रूम में। तो चलते हैं रूम पे क्या है।
इधर ही है और मैं शिवानी से पहले बात कर दी थी। रवीना आराम से। थैंक यू सो मच जिन्होंने मेरा सपोर्ट किया डे 1 से लेकर दिस मंथ तक। सो थैंक यू ऑल ऑफ यू गाइस जिन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया। और मेरी अभी 3K समथिंग कुछ सब्सक्राइब हो चुके हैं, तो इस वॉच टाइम को बढ़ाने के लिए पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी। तो आप जो भी मेरे सपोर्ट रहे हैं इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि लेटेस्ट जो मेरी शॉर्ट्स वीडियो रहती है उनको देखने के लिए आपको रोज एक न एक दिन मतलब 2 या 3 दिन का गैप होता है, या ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ते का गैप होता है, तो मैं एक वीडियो डालते रहता हूँ।